हेलो एवरीवन, जय स्वामीनारायण। आई एम निशित चोटलिया फ्रॉम श्री स्वामीनारायण इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी पाट गांधीनगर, रिप्रेजेंटेटिंग द सब्जेक्ट डिज़ाइन ऑफ एसी मशीन 7 सेम इलेक्ट्रिकल। सो वी स्टार्टेड अवर यूनिट 3 एज पर अवर सिलेबस इन विच द सब्जेक्ट पर्टिकुलरली इज डिज़ाइन फॉर AC machines which we are using in the electrical technologies. So our unit 3 is based on the synchronous machine. Particularly this subject is based on the design. So our unit 3 is design of synchronous machines. So right now we are discussing the remaining few topics from this unit. So on previous stage we already previous lectures what we studied the basic construction for the synchronous machine, or then after the stator or salient pole or rotor types, particularly then after which are the types for the synchronous machines as per its applications. Then after the main topic regarding our design is its output equation. Here these are the nomenclatures and its equation, clear. Then after another important parameter are loading of the machines, in which particularly we studied that specific magnetic loading as well as specific electrical loading, in which how they affects the performance of the machine. We discussed that topics as particularly specific magnetic loading affects via iron losses, voltages, transient short circuit current, stability and parallel operations. Then after the standard value for specific magnetic loading are 0.55 to 0.65 for the cylindrical rotor, and for the salient rotor that should be 0.50 to 0.65. Then after specific electrical loading is also there, in which factors or parameters affecting the machine performance. These are the copper loss, voltages, synchronous reactance, stray losses, as well as the standard value for the turbo alternators. The specific electrical loading is up to 50,000 to 1 lakh ampere conductor per meter, and for the salient pole machine that should be 20,000 to 50,000 ampere conductor per meter. Clear? Okay. Now we discussed the another topic as a pole design, particularly salient pole, round pole and rectangular poles. As per these design, these are based on the ratio for the axial length of core to pole pitch as a L by tau ratio, or dependent on that values. Okay. Then after we discussed the technical term short circuit ratio, as we already studied in the previous semester, as a short circuit ratio for the machine or a synchronous machine. तो उसके अंदर VOC upon ISC का जो relation है उसको भी हमने discuss किया था. One important parameter for the 7 mark question is the effect of SCR on the machine performance are voltage regulation, stability, parallel operation and short circuit current. सो हमने ये भी डिस्कस किया कि ये किसके ऊपर कैसे डिपेंड करता है. ये हमने ऑलरेडी प्रीवियस लेक्चर्स में लेक्चर्स 2 में हमने ये डिस्कस कर लिया. देन आफ्टर वी स्टार्टेड द आर्मेचर डिज़ाइन, इन विच द वाइंडिंग, फर्स्ट ऑफ ऑल वी डिस्कस द वाइंडिंग इज पर्टिकुलरली सिंगल लेयर एंड डबल लेयर वाइंडिंग आर देयर. सो वाई डबल लेयर वाइंडिंग इज यूज, और वॉट आर द एडवांटेजेस ऑफ दिस एंड वॉट आर द डिसएडवांटेजेस ऑफ दिस, क्लियर. देन आफ्टर आर्मेचर कॉइल डिज़ाइन वी ऑल्सो डिस्कस, इन विच the armature coil, its insulation and its slot dimensions are there. Then after its equation we also discuss, clear. Okay. Then after we discussed the length of air gap, so the value for the length of air gap should be higher or lower. We discuss on few parameters or some advantages based on some quantity like its stability, its voltage regulation, synchronizing power, cooling, noise, temperature rise, magnetic pull. Same way the disadvantages also we discuss based on its field MMF, size, magnetic leakage,
रिएक्टेंस एंड वेट ऑफ द कॉपर एज वेल एज कॉस्ट पॉइंट ऑफ व्यू. क्लियर? देन आफ्टर स्टैंडर्ड वैल्यू फॉर दैट लेंथ ऑफ गैप वी ऑल्सो डिस्कस. आफ्टर द पैरामीटर डिस्कशन ऑफ द लेंथ ऑफ एयर गैप वी डिस्कस द कैलकुलेशन फॉर द लेंथ ऑफ एयर गैप. क्लियर? एंड देन आफ्टर इन प्रीवियस सेशन लेक्चर 4 वी डिस्कस द सिलेक्शन ऑफ नंबर ऑफ स्लॉट्स इन विच द बैलेंस वाइंडिंग इज रिक्वायर्ड. वाई? बिकॉज वी नो दैट इफ द बैलेंसिंग ऑफ द वाइंडिंग इज नॉट देयर देन हार्मोनिक शुड बी देयर. सो देन आफ्टर फ्लक्स डेंसिटी लीकेज रिएक्टेंस टेम्परेचर राइज टूथ रिपल्स एंड कॉस्ट these are the parameters while parameters to be kept in mind while we are discussing the selection of number of slots. Clear? Okay. Then after we discuss that we already know about the turns per phase, because in this presentation I mentioned this topic as a turns per phase, but we know that how that calculated or conductor cross section area based on its current density or current. सो ये भी हमने डिस्कस नहीं किया, लेकिन हमें पता है इसलिए हमने ये स्किप किया था. देन आफ्टर नेक्स्ट पैरामीटर इज स्टेटर स्लॉट डायमेंशंस. तो उसके अंदर इक्वेशन क्या बनता है या फिर लेंथ ऑफ मेन टर्म का इक्वेशन क्या है. वन इम्पोर्टेंट पैरामीटर बेस्ड ऑन इट इज डिज़ाइन फॉर फील्ड सिस्टम फॉर द सेलियंट पोल रोटर्स और सेलियंट पोल मशीन इन विच एक्सल लेंथ विथ एंड हाइट वी डिस्कस और उसके इक्वेशन भी हमने अच्छे से देखे थे, तो उसको हमें रिपीट करने की ज़रूरत नहीं है. देन आफ्टर वी आर स्टार्टेड और वी आर गोइंग टू स्टार्ट द डिज़ाइन फॉर फील्ड वाइंडिंग फॉर द सेलियंट पोल विच आर गोइंग टू डिस्कस टुडे. क्लियर? ओके. सो पर्टिकुलरली व्हाइल वी आर डिस्कसिंग द डिज़ाइन ऑफ फील्ड वाइंडिंग ऑफ सेलियंट पोल दैट first point that we have to keep in mind that voltages per coil that should be 80-85% of the exciter voltage. Clear? Or a number of filled coil. So यहाँ पे एक point आपको दिया हुआ है कि भाई exciter voltage है उसकी range क्या होती है. Normally we can provide this value up to 110 volt to 440 volt, but that 15-20% value of the voltage that should be kept as a drop across the field. Clear? So voltages per coil should be 80-85% of the exciter voltage per number of filled coils. Clear? तो यहाँ पे आपको एक शॉर्ट क्वेश्चन ये भी पूछ सकते हैं वाइवा के टाइम पे, या फिर शॉर्ट एमसीक्यू बेस्ड अगर एग्जाम होती है तो उसमें भी ये चीज़ पूछ सकते हैं कि वो एक्साइटर कंट्रोलर या फिर एक्साइटर का लॉस हम कितना कंसीडर करते हैं. दैट शुड बी 15-20%. क्लियर? और आपको वाइस वर्सा क्वेश्चन ये भी पूछ सकते हैं कि वोल्टेज पर कोइल कितना रहेगा, तो वो रहेगा 80-85% ऑफ एक्साइटर वोल्टेज. एंड वन अनदर शॉर्ट क्वेश्चन दैट व्हाट इज द वैल्यू फॉर द एक्साइटर वोल्टेज दैट इज अराउंड 110-440 वोल्ट. क्लियर? ओके. नेक्स्ट पॉइंट इज डेप्थ फॉर द फील्ड कॉइल. सो वी हैव टू नो अबाउट इट्स डेप्थ, तो उसका भी इक्वेशन हम नेक्स्ट सेशन में या फिर इसके आगे के हम डिस्कशन में देखेंगे. लेकिन नेक्स्ट वन इज द लेंथ ऑफ द मीन टर्म LMT. तो उसके लिए आपको इक्वेशन क्या बनता है, 2 times LP लेंथ फॉर द पोल प्लस ब्रेथ ऑफ द पोल प्लस पाई इंटू यहाँ पे DF डेप्थ फॉर द फील्ड वाइंडिंग प्लस 2 times ऑफ TI जो कि थिकनेस ऑफ द इंसुलेशन. तो यहाँ पे सारे नोमेनक्लेचर आपके दिमाग में होना ज़रूरी है कि भाई कौन सी टर्म क्या रिप्रेजेंट करती है. ये इक्वेशन आपको LMT का याद रखना ही रखना है. क्लियर? कि लेंथ फॉर द मीन टर्म फॉर द फील्ड वाइंडिंग शुड बी 2 times ऑफ LP प्लस BP प्लस पाई इंटू DF प्लस 2 times ऑफ TI वेयर LP एंड BP आर द लेंथ एंड ब्रेथ फॉर द पोल्स, DF फॉर द डेप्थ फॉर द फील्ड कॉइल एंड TI थिकनेस फॉर द इंसुलेशन. क्लियर? ओके. सॉरी. हाँ, नाउ वी आर गोइंग टू डिस्कस नेक्स्ट पोर्शन.
दैट इज क्रॉस सेक्शन एरिया। तो पर्टिकुलरली एरिया के लिए मैं आपको बताना चाहूँगा, सॉरी हाँ, तो एरिया के लिए मैं अगर आपको बताना चाहूँ तो एरिया का इक्वेशन आपको कहाँ से मिलेगा, तो रेजिस्टेंस का इक्वेशन हमारे पास है R इज इक्वल टू रो एल बाई ए, वेयर एल इज इक्वल टू लेंथ ऑफ मेन टर्म, रो जो कि कॉन्स्टेंट है, तो बाकी बचता है एरिया जो कि हम फाइंड कर सकते हैं। तो यहाँ पे फील्ड कोइल का रेजिस्टेंस है उसके इक्वेशन में हम देखें तो एरिया फॉर द फील्ड कोइल शुड बी वोल्टेज अक्रॉस द कोइल डिवाइड बाय इट्स फील्ड कोइल, सो वी सी अपॉन आई सी, बिकॉज रेजिस्टेंस का इक्वेशन क्या है, आर इज इक्वल टू वी अपॉन आई। तो यहाँ पे वी जो कि कोइल का वोल्टेज है, आई जो कि फील्ड कोइल का करंट है, तो उसे हम डिनोट करेंगे, तो इस ऐसे हमें रेजिस्टेंस की वैल्यू मिलेगी। लेकिन रेजिस्टेंस का दूसरा इक्वेशन हम देखें तो वो रहता है रो एल बाई ए, बट यहाँ पे टर्न्स आर ऑल्सो देयर बिकॉज फील्ड वाइंडिंग में हम एक टर्न्स के लिए बात नहीं कर रहे हैं, टोटल फील्ड वाइंडिंग के उसके लिए बात कर रहे हैं। तो यहाँ पे टोटल आपका एरिया बनता है, वो क्या बनता है, टोटल टर्न्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो टोटल आपके लिए एरिया मिल जाएगा, क्लियर। तो एरिया का इक्वेशन क्या बनेगा फाइनली, तो वो बनता है रो इंटू एल एम टी इंटू आई एफ इंटू टी एफ डिवाइड बाय वी सी, क्योंकि सारी टर्मिनोलॉजी को हमें पता है कि कौन सी टर्म क्या रिप्रेजेंट करती है, क्लियर। ओके, नेक्स्ट वन इज द करंट डेंसिटी। सो पर्टिकुलरली करंट डेंसिटी के लिए मैं यहाँ बात करें कि करंट डेंसिटी की वैल्यू फॉर द फील्ड कोइल दैट शुड बी 3.5 to 4 एम्पियर पर मिलीमीटर स्क्वेयर, या फिर एम्पियर कंडक्टर पर मीटर स्क्वेयर, क्लियर। सो आई इज इक्वल टू डेल्टा इंटू ए, बिकॉज करंट डेंसिटी का इक्वेशन हमें पता है, क्लियर। ओके, सो ये हुआ करंट डेंसिटी। नाउ द नेक्स्ट वन इज द नंबर ऑफ टर्न्स इन द फील्ड वाइंडिंग। सो पर्टिकुलरली टर्न्स फॉर द फील्ड वाइंडिंग इज इक्वल टू फुल लोड फील्ड एम्पियर टर्न्स पर फील्ड करंट, क्लियर। एम्पियर टर्न्स, जैसे कि इसका नेम ही बताता है कि एम्पियर टर्न्स इज इक्वल टू, एम्पियर मतलब करंट और टर्न्स मतलब नंबर ऑफ टर्न्स। तो यहाँ पे टर्न्स का इक्वेशन अगर हमें फाइंड करना है या सब्जेक्ट बनाना है तो टी इज इक्वल टू ए टी बाई आई, क्लियर, जो कि यही इक्वेशन हमने यहाँ पे रिप्रेजेंट किया है। तो ये आपकी चीज़ हो जाएगी नंबर ऑफ टर्न्स इन द फील्ड वाइंडिंग, क्लियर। ओके, नाउ नेक्स्ट वन इज द हाइट फॉर द फील्ड वाइंडिंग। सो हाइट के लिए आपको इक्वेशन दिया हुआ है, वो आपको पर्टिकुलरली सिर्फ याद ही रखना है, क्योंकि यहाँ पे ऐसी चीज़ है कि आपको कैसे डिराइव किया वो आपको रेफरेंस बुक में भी नहीं मिलेगा, सिर्फ आपको यहाँ पे हाइट का इक्वेशन ही दिया हुआ है। तो वो बनता है एम्पियर टर्न्स फॉर फील्ड वाइंडिंग इंटू 10^-4 डिवाइड बाय अंडर रूट ऑफ एस एफ डी एफ इंटू क्यू ए, जो कि एस एफ जो कि सरफेस, डी फॉर डेप्थ एंड क्यू फॉर दी हीट डिसिपेटेड, के ये जो हमने प्रीवियस केस में भी हमने देखा था। तो इसके ऊपर से आपको हाइट फॉर द फील्ड वाइंडिंग या फिर फील्ड कोइल हम फाइंड कर सकते हैं, क्लियर। एज वेल एज द रेजिस्टेंस का इक्वेशन क्या बनता है, जो कि हमने प्रीवियस केस में देख लिया है, एज वेल एज कॉपर लॉस का भी इक्वेशन हमने देखा है कि कॉपर लॉस इज इक्वल टू आई स्क्वेयर आर, आई कौन सा है फील्ड करंट है, या फिर फील्ड कोइल का जो करंट है वो है, रेजिस्टेंस कौन सा है फील्ड वाइंडिंग कोइल का रेजिस्टेंस है, तो उसके ऊपर से कॉपर लॉसेस आर आई स्क्वायर आर, लेकिन करंट उसके हिसाब से रहेगा, क्लियर। ओके, यहाँ पे मैं एक और चीज़ आपको बताना चाहूँगा कि आप यहाँ पे इस प्रेजेंटेशन में या फिर वीडियो सेशन में जो आप पॉइंट्स देखते हो, आप कोई रेफरेंस बुक या फिर टेक्स्ट बुक में देखोगे तो आपको काफ़ी लेंथी थियरी फॉर्म में आपको दिखेगा कि भाई इसमें ये चीज़ है इसमें ये चीज़ है, लेकिन यहाँ पे मैंने सिर्फ समराइज करके शॉर्ट पॉइंट ऑफ व्यू ही आपको दिया है कि आपको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू कितनी ज़रूरत है, कितनी टर्म्स रिक्वायर्ड है और उसे आपको कैसे मेंशन करना है। बाकी आप पूरे ये बुक में देखोगे तो 2 to 3 पेजेस डेरिवेशन बनेगा, लेकिन उसके लिए कंक्लूजन या फिर कंक्लूसिव पॉइंट रहेंगे वो सारे यही रहेंगे कि भाई कौन सी टर्म है और उसके इक्वेशंस क्या बनते हैं, क्लियर। ओके, सो अभी हमने फील्ड वाइंडिंग फॉर द सेलिएंट पोल के लिए जो हमने देखा
तो उसके अंदर सबसे पहले हमने क्या देखा, वोल्टेज इज पर कोइल, देन आफ्टर डेप्थ फॉर द कोइल, देन आफ्टर लेंथ ऑफ द मीन टर्म, देन आफ्टर एरिया फॉर द कोइल, देन आफ्टर फील्ड करंट, नंबर ऑफ टर्न्स, एज वेल एज हाइट ऑफ द फील्ड वाइंडिंग रेजिस्टेंस एंड कॉपर लॉसेस। तो या ये सारे टर्म के हिसाब से आपको फील्ड वाइंडिंग की डिज़ाइन बनती है। पर्टिकुलरली 7 मार्क क्वेश्चन इज देयर, डिज़ाइन ऑफ फील्ड वाइंडिंग फॉर द सेलियंट पोल रोटर, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक एज पर योर GTU एग्जामिनेशन सिलेबस। और 7 मार्क के लिए ये क्वेश्चन है, तो आपको पता है कि ये 7 मार्क का क्वेश्चन है, तो आपको असाइनमेंट के लिए रखना है। क्लियर? ओके, नेक्स्ट वन इज दिस डिज़ाइन फॉर द फील्ड सिस्टम फॉर द नॉन सेलियंट पोल मशीन्स, बट इसे हम नेक्स्ट सेशन के लिए रखेंगे, क्योंकि वरना इन दोनों के इक्वेशन एक साथ आपके दिमाग में आ गए, थोड़ा कम कन्फ्यूज़न रहेगा कि सर यहाँ पे ये था, यहाँ पे ये था, या फिर उसकी डिज़ाइन कैसे बनती है, तो वो हम नेक्स्ट सेशन में देखेंगे। लेकिन उसके पहले मैं आपको फिर से एक बार फील्ड वाइंडिंग सेलियंट पोल के लिए हम देखें तो एक्साइटेशन वोल्टेज का इक्वेशन जो कि 80-85% वाली पॉइंट आपको लिखना है और उसका इक्वेशन लिखना है, देन आफ्टर डेप्थ को मेंशन करना है, देन आफ्टर लेंथ फॉर द मीन टर्म का ये इक्वेशन जो यहाँ पे मैंने आपको बताया है वो लिखना है। क्लियर? देन आफ्टर क्रॉस सेक्शन एरिया जो कि कैसे मिलेगा, रेजिस्टेंस को सब्जेक्ट बनाने के बाद, जो कि रेजिस्टेंस इज इक्वल टू वी बाय आई एंड रेजिस्टेंस इज ऑल्सो डिनोटेड बाय रो एल बाय ए, बट नंबर ऑफ टर्न्स आर देयर बिकॉज वी वॉन्ट टू फाइंड टोटल रेजिस्टेंस। देन आफ्टर फील्ड करंट, जो कि फील्ड करंट डेंसिटी का इक्वेशन भी हमें पता है, तो उसके ऊपर से फील्ड करंट का इक्वेशन फाइंड करेंगे और नंबर ऑफ टर्न्स भी फाइंड कर सकते हैं। क्लियर? ओके, सेम वे हाइट का इक्वेशन क्या बनेगा, क्योंकि एक स्टैंडर्ड वैल्यू है वही आपको लिखनी है, देन आफ्टर रेजिस्टेंस जो हमने प्रीवियस केस में बताया वैसे ही है, और कॉपर लॉसेस आर आई स्क्वायर आर, तो यहाँ पे आई कौन सा रहेगा या फिर करंट कौन सा रहेगा, फील्ड करंट एंड RF मतलब कि रेजिस्टेंस ऑफ फील्ड वाइंडिंग। क्लियर? तो ये चीज़ हुई आपकी डिज़ाइन फॉर द फील्ड वाइंडिंग ऑफ द सेलिएंट पोल मशीन्स। ओके, सो ये 7 मार्क का क्वेश्चन आज के लिए सिर्फ इतनी थियरी काफ़ी है मेरे हिसाब से। नेक्स्ट सेशन में हम देखेंगे कि डिज़ाइन फॉर द नॉन सेलिएंट पोल मशीन्स। क्लियर? ओके, सो यहाँ तक आपको शायद कोई डाउट नहीं होगा, अगर है तो आप पूछ सकते हैं। टिल देन हैव अ नाइस डे, गुड बाय, थैंक यू, जय हिंद, जय स्वामीनारायण।